अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, की हाल चाल है। हाँ जी नाजरीन, हुण दूसरी दफा हुण मुड़ तो जिते खसी आयो तो जोर लवाण लगे नो। वो मुड़ टोर पई है थोड़ी थोड़ी। देख सकते हो मुड़ थोड़ी थोड़ी ट्री मुड़ राह बनाना शुरू कर दिता ने। देख सकते हो मुड़ आराम ना हुई उठ रही हुई है। फिर वो जमीन बड़ी तार है, रेत होई ते थल्ले पानी निकलता पिया। ट्रैक्टर के टायरों तो तुम सही कर सकते हो। अगले तो वेख लो बिल्कुल सिन्ने टायर इतों निकलते पे। देख सकते हो बिल्कुल आराम नाल हौली उठ रही हुई ने। जो भी दरिया च थोड़े च भी कोई ट्राली लदे या फसे या जो भी है वो इस तरह कढ़ी जाती है जिवें हुण वेख रहे हो। तो नजदीक जाके चेक करा देने। बिल्कुल ट्राली स्लो हो गई, ट्रैक्टर थले जा रहे हैं। मोड़ रोकू ही ने, मोड़ रोकू है ते अगर नेक्स्ट नाल रहा। आहो मोड़ दौर लवाने लगे ने। मोटर पे ट्राली ड्राइवर थले लाया मोड़ो। देख सकते हो ट्राली चौंट रही हुई है मोड़ो। जिथे अगला फोर्ड है ना इस तन तक जैसे आ गई मोड़ का निकल जाती, अगो कोई रास्ता वाला आ जाती है।
ये मुड़ मट्ठी हो गई है, देख सकते हो। और मुड़ डकन लगे ना, रोक